honor and pleasure, I welcome my proud alumnus, Tejaswi Sharma. I also take this opportunity to welcome our distinguished Vice Chancellor, Dr. Varadara Sandler, our Co-Vice Chancellor, Dr. Manoj Manjaji, other dignitaries, our faculty members, and dear students. Following the tradition of CAN, to stay connected with alumni, we take pride in the dedication with which Mr. Sharma has earned the university a name in the world. He is a much acclaimed film director who has received great honors not only nationally but internationally as well. Today amongst us we have his better half, Ms. Mona Sharma. She is a Fulbright scholar who taught at Stanford University and is currently working with our Tribune newspaper as a features writer in lifestyle for 16 years as Mona. We welcome you. My dear students and faculty members, it gives me immense pleasure to introduce Ojaswi Sharma to you. You just watched a wonderful docudrama, Admitted, which is a biographical documentary film based on the inspiring life of Dhananjay Chauhan, the first transgender student of Punjab University, Chandigarh. The national jury made a special note of the film's forceful and brave lead character and how the subject has been dealt with by our own filmmaker, Ojaswi. Raising awareness and bringing the transgender and entire LGBTQIA+ community in the main fold and getting them respectful living is a true inspiration behind the film. Today, after getting the national award, Dhananjay Chauhan feels that her struggle for 20 years has finally paid off. A film getting so much love, attention and the best documentary award at the highest prestigious MIFF is a matter of pride. Dhananjay commits that Ojaswi has done true justice to the struggle of her life. Very, very critical statement altogether. She has shared that Admitted got a rousing response from all the quarters of audience, and that's really great thrust for her cause, which is education and upliftment of transgender community. This is all been possible only because of own Mr. Ojaswi Sharma, who has spent 4 golden years of his life at Chitkara University, Himachal Pradesh. We are truly privileged and honored to have Ojaswi on our campus today. Welcome, Ojaswi. Looking forward to hearing Ojaswi's thought today. Ladies and gentlemen, boys and girls, let us join our hands together to welcome Ojaswi on campus. गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। मैं तो कुछ लेके नहीं लाया, फिल्म देखी आप सब लोगों ने? Yes, कैसी लगी? पहले किसी ने फिल्म देखी थी एडमिटेड? सुना था फिल्म के बारे में? आप में से कितने लोग इंटरनेट यूज करते हो? क्या अच्छा लगा मूवी के बारे में, एक जना कोई बता सकता है? हाँ हाँ, प्लीज प्लीज। वैसे तो पूरी मूवी अच्छी थी, बट मेरे को एक पार्ट बहुत अच्छा लगा जिसमें वो बोल रहा था कि आप दूसरे का पिन तब तक नहीं समझ सकते जब तक आप उसके जूते में पैर डालकर नहीं देख सकते। दैट इज द बेस्ट पार्ट ऑफ दिस मूवी, बिकॉज हम सभी होते हैं, सबकी लाइफ में बहुत दुख होते हैं, बट हम किसी को साथ में बैठा है, मेरे को नहीं पता कि मेरा दोस्त किस मुसीबत से गुजर रहा है, मतलब कहाँ से कितना दुख है, उसकी फैमिली में क्या चल रहा है, मेरे को अपना पता है ना, तो मैं नहीं बता सकती कि उसकी लाइफ में क्या चल रहा है। तो थैंक यू। आप में से कितने लोगों ने एक्चुअली में कभी ट्रांसजेंडर्स के साथ इंटरेक्ट की है, कभी इंटरेक्शन हुई है, कैसी इंटरेक्शन हुई है आपकी? सर एक्चुअली व्हाट एंड ही वाज गेटिंग बुलीड व्हेन ही कॉल्ड मी, आई वॉक्ड इनटू द बॉयज वॉशरूम, make those boys like slapped and pop them out and make him come out safely. मैं आज से 15 साल हुए यहीं बैठता था और मुझे लाइफ का कुछ भी नहीं पता था, सिर्फ इतना पता था कि मैंने एक स्ट्रीम में एडमिशन ली है और
चार साल बाद प्लेसमेंट हो जाएंगे। ये कितनों का ड्रीम है? मेरा ड्रीम था। कितनों का ड्रीम? सिर्फ एक चीज बोलूंगा बिफोर वी स्टार्ट द सेशन फॉर द डे, जो आप पढ़ने आए हो ना ये कर लो, क्योंकि 10-15 साल बाद आप लाइफ में कुछ बहुत अच्छे बढ़िया बन सकते हो और बनी जाओगे। तो डोंट फोकस ऑन मच ऑन गेटिंग प्लेस्ड, बस फोकस ऑन कि आप जब 3 साल 4 साल 5 साल रिस्पेक्टिवली अपने इस प्रोसेस में हो ऑफ एक्वायरिंग एजुकेशन, क्योंकि ये मौका आपको दोबारा नहीं मिलेगा। यू आर द फ्यूचर ऑफ द कंट्री, और अगर आप आज अपने प्रेजेंट को अच्छे से समझ पाओगे तो यू विल बी मोर सेंसिटिव टुवर्ड्स द सोसाइटी। आप कुछ भी काम करो, हाउ मेनी, आप कौन कौन सी फील्ड से हैं? यू आर फ्रॉम वो इंजीनियरिंग से कितने हैं सारे? यू आर ऑल फ्रॉम, और बाकी फार्मेसी से? आप आज और फ्यूचर में कुछ भी काम करोगे इट इज गोइंग टू इम्पैक्ट द कंट्री। आप मेडिसिन में काम करेंगे, यू विल बी वर्किंग इन फार्मास्यूटिकल कंपनी, आप एक नई वैक्सीन बना सकते हैं, मैन्युफैक्चर कर सकते हैं, मार्केट कर सकते हैं। और मैं खुद एक टेकी हूँ, मेरे वाइफ बैठे हैं यहाँ पे, शी नोज, रोज रात को मैं 1 घंटा एक टेक्नोलॉजी वीडियो देखे बगैर नहीं सोता आज भी, इरिस्पेक्टिव कि मैं रात को उसके बाद फिल्म लिखूंगा या अगले दिन आई हैव टू गो ऑन टू द सेट टू वर्क, बट टेक्नोलॉजी इज पार्ट ऑफ द लाइफ। हमारी आने वाली फिल्म भी टेक्नोलॉजी का एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट टच करती है। सो मेक श्योर आप जब भी कोई काम करें तो बहुत रिस्पॉन्सिबली करें। ह्यूमन राइट्स एक बहुत बड़ा फैक्टर है, साथ साथ थोड़ा जरूर पढ़ें कि आप टेक्नोलॉजी के साथ साथ, सिलेबस का पार्ट नहीं होंगी ये चीज़ें, पर आप इन्हें अलग से जरूर पढ़ने की कोशिश करें। एंड आई वुड लाइक टू थैंक चितकारा यूनिवर्सिटी, आर वाइस चांसलर सर, प्रो वाइस चांसलर सर एंड ऑल आर एस्टीम्ड प्रोफेसर सुमेर सर फॉर इन्वाइटिंग मी हेयर और मुझे मौका दें कि आप लोगों के साथ बात करें। थैंक यू। Now I will request our honorable Vice Chancellor sir to kindly come on the stage and share his thoughts about the Tejasvi. It is emotional moment for me as well. I don't know whether Tejasvi got it or not, because as written under his name that 2008 batch CSC student. Let me remind or let me tell you all that he was the first one in the batch. Like in 2008 batch we have around 750 students, और वो बड़ा batch था तो हमेशा experimental batch रहा। आज जो facilities you are seeing or looking at the campus, those were not there, and we still proud of those batch students because they never thought ki we should be cribbing on the small things. They trusted us, and I still remember him at the time Professor Vinayak was there, who was looking after dean student. He every time comes in the college with the camera, so they are the one who started a picket club in the campus. These are those people other than study who started almost 8 clubs at that year only. The all clubs which, where you are now entering into or you are member of, those started by their batch students only. And I don't know, fashion show or Nukkad Natak was not very popular during that time. Any awareness rally, people were hesitating in promoting that in sector 17. At the time it was a great, you can say, to promote your event by doing or by performing some activities in at sector 17. So their best student, they used to go, there is a techlon, there is an algorithm, there is a sports event. They always go from the college or university and promote the event over there. Then I have seen first time on the stage performing him, I think tribe dresses, वो पूरी खादी का ये जो ये कपड़ा है ना, ये सारे इनके कपड़ों में था, वो लिपटा हुआ। सो दैट टाइप ऑफ इमेजिनेशन, एंड ही वॉज वेरी मच पर्टिकुलर कि आई हैव टू स्टडी एज वेल एज आई हैव टू डू समथिंग डिफरेंट देन दिस, एंड गॉड इज़ विद हिम। और अभी भी हम लोग इसके लिए और भी दुआ मांगेंगे कि ये एडमिटेड ही क्यों हो, और भी हमें फीचर फिल्म में भी ही शुड बी देयर,
एंड आई ऑलवेज आस्क हिम व्हाई डोंट यू एक्ट, इसे कि नहीं मैं अभी तक तो कैमरे के पीछे ठीक हूँ और मे बी आई इंशाल्लाह अगर ओएसबी चाहेगा तो यू आर ए गुड टॉल हैंडसम मैम से अगर आपको मिल जाएगी कि किसी हीरोइन के साथ काम करते हुए शी शुड नॉट माइंड तो ही कैन बिकम ए एक्टर आल्सो बिकॉज मैनी डायरेक्टर बिकम एक्टर एंड एक्टर बिकम डायरेक्टर्स सो वी आर लकी टू हैव हिम हियर देर आर सो मैनी थिंग्स विच वी कैन शेयर बट आई नो यू वॉन्ट टू हेयर मोर फ्रॉम हिम सो आई वेलकम ओजस्वी एंड वी स्टिल रिमेंबर वी स्टिल चैरिश द मेमरीज विच यू पीपल has given us because at the time the cultural events just started we were just busy with the brick and mortar type of things building hostels building academic block this even auditorium was not functional during his 4 years it became functional in 2013 only so other than his only auditorium was 108 now which we are calling as which hall Himalayan Hall. Now we have named every at the time 104, 108, that type of nomenclature were there now, but every hall is. So I feel that the motive behind asking him to come and talk to you is follow your passion. You will achieve success. It is not like he said ki you are in the campus just for the placement purpose. No, it is not like that. You are here to follow your passion and achieve that goal also, which is possible, very much possible, provided your dream, your goal and your deviation should not be there from that. The seniors from this campus, they are there in films, they are there in direction, they are there in fine arts, they are there in various other even startups also. So it is very much possible. If you want, we can call them again one each. Maybe so that they will motivate you. So don't think that you are a pharmacy graduate or you are a CSC graduate. You have to pursue your journey whole life in that particular field only. No, don't. It is a graduation degree. Keep it with you. Which he always says ki it is there in your embassy that they will ask whether you are a graduate or not. Follow your passion and I hope you will learn from him and you will achieve success also. If you follow your dream and passion. Thank you so much. And once again, thank you, Jasmin, for being here. I now invite our distinguished Vice Chancellor, sir, Pro VC, sir, and of course, our guests, our Assistant Dean, Can, to felicitate our guests. Once again, thank you, Jasmin, for being here. Once again, thank you, Justin, for being here. Once again, thank you, Justin, for being here. Additionally, welcome from Jakarta University to our esteemed guest. I now call upon Ojasvi Sharma for an interactive session and the session will be moderated by Dr. Ruchi Sharma. Get to know intriguingly about the kind of person you've been. We would like to look at the journey that you had. How much of it actually you think that belonged to the time duration when you were in university or the foundational years that were there? I'm sure a lot of us actually are into school life, but we are not sure where we are heading. So here in university, you are having a struggle that you are choosing the subject and where you're going to be placed. But do you feel that in your journey today where you have reached, there's a lot that foundationally happened, the kind of issues that you deal with in your cinema specifically, you know, there are probably students sitting here who might be considering these issues as taboo issues. So, do you remember something about that? How did you feel about those issues then? मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूँ आप लोगों की यूनिवर्सिटी लाइफ कैसी चल रही है? ये तो और अच्छी हो। आधे डाउट में है और आधों की बढ़िया चल रही है। जैसे वाइस चांसलर सर ने बताया कि जब हमने यूनिवर्सिटी वी वर द फर्स्ट बैच तो इंफ्रास्ट्रक्चरली भी अभी यूनिवर्सिटी वॉज डेवलपिंग एंड वी वर राइट देयर तो हमें ये पता था कि वी डिडंट हैव मच ऑप्शंस एंड दैट हेल्प लेटर इन लाइफ समटाइम्स व्हेन वी आर मेकिंग फिल्म्स
तो वी डोंट हैव मच ऑप्शंस. जैसे मैं आपको एक बड़ा अच्छी एग्जांपल देता हूँ, हमारे पास बहुत नए राइटर्स आते हैं, डायरेक्टर्स आते हैं, न्यू एस्पायरर्स टू बिकम डायरेक्टर्स हु जॉइन अस एज असिस्टेंट एंड अप्रेंटिस डायरेक्टर्स. तो वो कहते हैं कि सर स्टोरी लिख के लाएँ, हम ये हीरो से मिल लेंगे और वो हाँ कर देंगे. अब एजुकेशन ये चीज़ तो सिखा सकती है कि अच्छी स्टोरी कैसे लिखनी है या एक अच्छा सीन कैसे लिखना है, लेकिन वो सीन को एक्टर करने को मानेगा या नहीं मानेगा ये तो वो एक्टर ही बताएगा. तो हम चले गए सुनाने स्क्रिप्ट. मेरे को याद है आई वॉज फिल्मिंग विद जिमी शेरगिल फॉर प्रोग्रेसिव पंजाब इन्वेस्टर समिट कैंपेन्स. तो राइटर्स हैड रिटन द डायलॉग एंड आई वॉज द असिस्टेंट डायरेक्टर एंड माई जॉब वॉज टू सिट विद हिम इन द वैनिटी वैन एंड टेल हिम कि सर ये आपके डायलॉग्स हैं. तो वो मेरे को कहते हैं शर्मा. तो थोड़ा पंजाब में कल्चर है कि वो सर नेम फर्स्ट नेम की जगह आपको सेकंड नेम से बुलाते हैं. मैं उनको जिमी सर बोलता था, वो मुझे कहते थे शर्मे. ठीक है, शर्मे मेरे नाल बैग इन नरेशन करना एंड ही हैड हिज हैवी वॉइस एंड ही वाज सिटिंग इन द वैनिटी वैन. मैं ऑपोजिट एक्टर की लाइनें उनके साथ रिहर्स कर रहा हूँ और वो अपनी लाइनें पढ़ के रिहर्स कर रहे हैं. तो वो डायलॉग पढ़ते पढ़ते कह रहे बहुत बकवास लिखा है, ये तुमने लिखा है. अब मैं हकला गया, मैंने तो लिखा नहीं था. अगर अच्छा लिखा होता तो वैसे उसमें क्रेडिट ले भी लेता, पर बुरे लिखेगा कौन लोग लेगा. कह रहे ये डायलॉग्स नहीं चलेंगे, ये आप ना बदलवा के लाओ, इट डजेंट गो विद माई स्टीचर. वही बात जो मैं डिस्कस कर रहा था. तो ये चीज़ होती है कि यू स्टार्ट लर्निंग द रिजेक्शन. यूनिवर्सिटी में यू कैन फेल इन अ मिड सेमेस्टर टेस्ट या एक यूनिट टेस्ट या एक वो 10 मार्क्स का टेस्ट या 25 मार्क्स का टेस्ट, बट दैट इन वे इज इनकम्पेरेबल टू द फेलियर इन लाइफ. रिजेक्शन, वहाँ तो आपकी रिजेक्शन पे आपका करियर खड़ा है, आपके डायलॉग बुरे हैं. अब हमारी लाइफ मैम हिट और फ्लॉप पे टिकी हुई है. पिक्चर हिट तो चार अगली पिक्चरें तैयार हैं, और अगर एक पिक्चर फ्लॉप तो फिर पूरी टीम बैठी हुई है, वो मीटिंग करने लग जाती है, ही व्हाट डिडंट वर्क, द मार्केटिंग डिडंट वर्क, द एक्टर्स चॉइस डिडंट वर्क, या सब्जेक्ट लाइक एडमिटेड डिडंट वर्क, लोगों को नहीं पसंद आया, लोगों को नहीं एनलाइटन हुए. सो यूनिवर्सिटी डेज नाउ आई रिकॉल आर ब्रिलियंट डेज. मतलब यू एंजॉय, यू हैव फ्रेंड्स, नाउ यू हैव ग्रुप. थोड़े थोड़े टाइम बाद सारे लोग इतनी अलग अलग जगह चले जाते हैं, देन यू हार्डली आई शादी पे ही नहीं आए मेरे तो कितने लोग. वो ना कहती दोस्त आ रहे हैं, अलग अलग आ रहे हैं, कुछ 6 महीने बाद आ रहा है. तो अभी दिस इज़ द बेस्ट टाइम, इसी में अपनी टीम्स बनाओ, इसी में ही एक्सपेरिमेंट करो एंड फोकस ऑन लर्निंग. हमने जो अपने टाइम कुछ स्टूडेंट्स ने किया था वो था फोकस ऑन लर्निंग. प्लेसमेंट सबकी हो गई थी, ये मैं आपको गारंटी देता हूँ, आई एम अ प्रोडक्ट ऑफ द यूनिवर्सिटी. प्लेसमेंट सबकी हो गई थी, आपको नॉलेज चेक करनी है क्योंकि प्लेसमेंट जरूर होती है. बहुत सारे स्टूडेंट्स प्लेसमेंट के बाद कंपनीज में जाके परफॉर्म नहीं कर पाते हैं, दैट इज़ वेयर द चैलेंज स्टार्ट्स. सो फोकस, बाद में जाके कुछ कर पाओगे कि नहीं, उसके लिए प्रेजेंट पे फोकस करना. इसके आपके बैच में ऐसे हैं कि थोड़े रिबेलियस काइंड है, बट जिनको कुछ समझ नहीं आता, पसंद नहीं आता, ये बदल देंगे वो बदल देंगे. मैं था अपने टाइम में, मैं सर के सामने बोल सकता हूँ, कोई है हाथ खड़ा कर दो, सर नहीं देख रहे. मुझे सो इफ आई हैड अ प्रॉब्लम I used to write applications. There is a formal process of doing it. I used to write an email, take an appointment, go and meet that problem, tell that problem. Or sir, very genuinely, he asked, Ojasvi, इसका कोई solution है तुम्हारे पास? तो solution भी prepare करके जाना. Problem creeping नहीं करनी, ये नहीं हो रहा, वो नहीं हो रहा. Sir ने पूछा, Ojasvi, आपके पास solution है? At that time, यूनिवर्सिटी के इंटर यूनिवर्सिटी कॉम्पिटिशन्स भी नहीं हो रहे थे, हम फर्स्ट प्राइज लेके आए थे. कन्विंस करना यूनिवर्सिटी को कि सर एक फैशन टीम भेज दो प्लीज. पूरी 11 लोग लेके खड़े रहे, हम बाहर वेट करते रहे, ये सीढ़ियाँ जो हैं ऊपर जाती हैं सर के रूम में, नीचे पूरा ग्रुप खड़ा रहा, वेट करते रहे. पहले आके इन्होंने देखा
ये फैशन टीम लेके जा रहे हैं तो क्योंकि हम शक्लें भी हैं इस लायक कि जीतेंगे कि नहीं जीतेंगे, डार्क हॉर्सेस तो नहीं है, बट ऊपर आके देखा नहीं ठीक है। फिर सबसे पहले इवेल्युएट करने का, जैसे पेरेंट्स करते हैं ना, तो एक चीज़ को मना करनी होती है ना तो तुम्हारी दूसरी कमजोरी पे हाथ रखनी है, पहले तो ये तो कर ले फिर तेरे को ये करेंगे। तो सबकी पहले CGPA चेक करी कि अगर ये प्रैक्टिस करेंगे, लीव लेंगे एक वीक, तो इनका एकेडमिक तो नहीं, क्योंकि प्लेसमेंट के टाइम में कोई नहीं पूछेगा कि आपने फैशन शो कितने किए, वो आपका एकेडमिक, आपको पाइथन आती कि नहीं आती, आपको जावा आती कि नहीं आती, वो आपको ये नहीं पूछेंगे फैशन शो किया नहीं किया, वो HR डिपार्टमेंट करता है कंपनी में बाद में जाके, बट दे आर राइट एंड यू आर ऑल्सो राइट। सो प्रॉब्लम के साथ साथ सोल्यूशन भी एक दो प्रपोज करके जाना एंड दैट्स हाउ दे विल हेल्प यू ग्रो। आपने अभी यहाँ बहुत खूबसूरती से यह बात कही कि एजुकेशन जो है वो किसी ना किसी तरीके से कहीं ना कहीं बाद में भी यूज़ हो ही जाती है, और आपका फिल्म के जितने भी थीमेटिक कंसर्न्स में है उसमें कहीं ना कहीं उभर के एजुकेशन बहुत आती है। यहाँ जिस तरह से इम्पैक्ट आपने एडमिटेड फिल्म में ट्रांसजेंडर को पोर्ट्रे किया है वो भी बाकी फिल्म से बहुत अलग है, क्योंकि यहाँ पे अब इनफैक्ट आपने एक इंटरव्यू में भी अपने दूरदर्शन वाला जो एक इंटरव्यू था आपने उसमें मेंशन किया है कि यहाँ ट्रांसजेंडर फॉर द फर्स्ट टाइम पूरी फिल्म में कहीं भी ताली बजाते हुए नहीं दिखे हैं। ऑन कॉन्ट्ररी उनका रिप्रेजेंटेशन जो है एक एजुकेटेड लर्नड इंडिपेंडेंट पर्सनैलिटी आइडेंटिटी के तरह से दिखाया गया है। तो ये जो एजुकेशन को कोरिलेट करने की थिंकिंग थी, ये जो विजुअलाइजेशन थी, इसके लिए आई थिंक फर्स्टली कुडोज टू हिम कि इस तरह से दर्शाने में एज अ डायरेक्टर उनका बहुत सवाल जो होता है वो ये होता है कि वाई ओनली मतलब पर्टिकुलरली फॉर दिस फिल्म वाई एजुकेशन यू फेल्ट कुड बिकम द स्ट्रेंथ फॉर दैट कैरेक्टर एंड आपकी वो फर्स्ट मीटिंग जो उनके साथ हुई उसके बारे में अगर आप हमें कुछ बता पाएं, धनंजय जी के साथ जो आपकी फर्स्ट मीटिंग हुई जहाँ से आपके दिमाग में वो आया होगा कि अच्छा इस पर एक फिल्म करी जाए। सबसे पहले हम जब पैदा होते हैं ना तो हमारा जेंडर डिफाइन हो जाता है, फिल्मों के सीन देखते हैं ना, डॉक्टर उल्टा टांगते हैं पहले आपको चेक करते हैं, मुबारक हो जी लड़की हुई है, मुबारक हो जी लड़का हुआ है, वहाँ से आप पे एक जेंडर टैग करके आपके बर्थ सर्टिफिकेट के बॉर्न एज मेल और फीमेल आपको हॉस्पिटल से डिस्चार्ज करते हैं, घर आते हैं, सेलिब्रेशन होती है या रिजेक्शन होती है, जो भी आयरनी ऑफ सोसाइटी शुरू हो जाती है वहीं से। सबसे पहले तो डू वन थिंग, एज मच एज यू रिस्पेक्ट योर ओन जेंडर, रिस्पेक्ट द अदर पर्सन जेंडर, सबकी अपनी एक स्पेस है, डोंट लेबल द जेंडर, लेट द पर्सन चूज वॉट जेंडर दे आर। सो दो चीज़ें हैं, एडमिटेड में हमने जेंडर के ऊपर ही फोकस रखा था, ओरिएंटेशन के ऊपर फोकस नहीं रखा था। जेंडर एंड ओरिएंटेशन आर टू डिफरेंट थिंग्स, इसको एक तो एक ही सर्कमफ्रेंस में डाल देते हैं, LGBTQIA, ये पूरा ये प्राइड मंथ, आप गूगल पे देखना, आप ट्विटर फेसबुक या जो भी चलाते हो, सडनली जून के महीने में सारी कंपनीज अपने लोगोस चेंज कर देती हैं कि हम इक्वालिटी में बिलीव करते हैं, लेकिन इक्वालिटी इंटरनेट पे बिलीव करने से नहीं आएगी, हमारे अंदर से शुरू होगी फर्स्ट थिंग। सेकेंडली एजुकेशन क्यों चूज़ की, उसका जवाब, जब हम पैदा होते हैं तो पहले दिन से ही हमें सिखाना शुरू कर देते हैं, टीचिंग स्टार्ट फ्रॉम डे वन, चाहे हम खुद कितने भी बुरे स्टूडेंट रहे हों पर हम कोशिश करते हैं कि हम अपने बच्चे को वहीं से सिखाना शुरू करें। 4 साल की उम्र में स्कूल शुरू हो जाता है, आप बताना आप प्रेप में या फर्स्ट में या प्री प्राइमरी में किस एज से चले गए होंगे, मेरे हिसाब से 3 या 4 साल में सब स्टूडेंट स्कूल में थे, और अब ये जब आप फर्स्ट ईयर कॉलेज यूनिवर्सिटी में आए हो तो आपकी एज 17, 18 या 19 ईयर्स ही होगी। आप में से कोई है जिसकी एज 40 हो, अभी एक भी है, धनंजय टुक एडमिशन व्हेन शी वाज 46 इन द फिल्म एज अ ट्रांसजेंडर, बिकॉज एज आप जेंडर के अंदर कोई एडमिशन ही नहीं ले रहा तो हाउ डू यू एस्टेब्लिश अ जेंडर, यू हैव टू गेट इनटू द एजुकेशन सिस्टम एंड एजुकेट पीपल जस्ट विद योर प्रेजेंस। अब पूरे बैच में एक भी ट्रांस खुद को आइडेंटिफाई करते और वो बैठे हों तो उनका हाथ अभी भी खड़ा हो जाएगा और वो आपके बैच में कि आई एम ट्रांस, आई एम अ प्राउड ट्रांस, ठीक है, प्राउड को लाउड करके बोलना पड़ता है तभी लोगों को हैमर होता है इंडिया में। आप शुरू से, आप में से कितने हैं जो कोल्ड ड्रिंक पीते हैं, सारे पीते हैं,
बहुत हेल्दी बैच है सर आपका, 50% स्टूडेंट्स नहीं पीते कोल्ड ड्रिंक। हाँ कितने लोग बियर या हार्ड ड्रिंक्स पीते हैं? मैं वहीं बैठता था लास्ट रो में, ये सर ने अभी बताया नहीं है ओपनिंग में। प्रीति मैम ने मुझे MBA पढ़ाई है और मैम को पता है कि मैं लास्ट रो में बहुत दफ़ा बैठता था। शिवानी मैम ने मुझे डेटाबेस पढ़ाया है, वो डेटाबेस मुझे पिछले 5 साल पहले समझ में आया, उसके पहले मुझे कोई लॉक समझ नहीं आया। जब हमारे डेटाबेस में अटैम्प्ट शुरू हुए ना, तब हमें समझ में आया कि डेटाबेस स्ट्रॉन्ग करो, है ना। तो मैं वहीं बैठता था इसलिए मैं बड़ा डेयरिंग था, है ना। रेड बुल, हाँ हाँ, एनर्जी ड्रिंक, है ना। सो कितने लोगों को लगता है कि मार्केटिंग के इम्पैक्ट से आपने इन चीज़ों को बाय किया? आई मीन टू द बिजनेस ऑफ प्रोड्यूसिंग एड्स, मार्केटिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। कितने लोगों ने चित्कारना यूनिवर्सिटी का एड देखा था, मार्केटिंग या नाम सुना था और फिर यहाँ एडमिशन अप्लाई की? मैंने, राइट right? हाँ मैंने, दैट वॉज द टाइम फर्स्ट बैच के लिए तो ज़्यादा ही, है ना। सो अवेयरनेस थी, हैमरिंग थी, इसलिए आप उस चीज़ पे आप कहते हो एक बार ट्राई करते हैं। तो जेंडर की भी हैमरिंग चल रही है अभी, जस्ट टू मेक पीपल अंडरस्टैंड कि देयर एग्जिस्ट अ जेंडर। तो जो चीज़ थोड़ी कम होती है वो थोड़ी ज़्यादा हैमर होगी। एजुकेशन अभी करिकुलम का पार्ट नहीं है, पर हम अपनी आने वाली फिल्म में भी एजुकेशन ही लिख रहे हैं। जो बुक्स का पार्ट नहीं है क्योंकि सिस्टम में चेंज आने में इतना टाइम लग जाता है, तो एजुकेशन को ही चूज करना हमारे लिए इस फिल्म का एक एंकर बनता था। नहीं तो हम उनकी ट्रेजेडी दिखाते लेकिन इंस्पिरेशन सक्सेस से आने वाली है। देखा 5 लोग, ये तो हाथ भी तो ढंग से खड़े किया करो, ये सब थके हुए हैं। कितने जिम जाते हैं लड़के? मैं जाता था जिम, तुम जिम भी नहीं जाते? घर जाके या यूनिवर्सिटी में जिम भी नहीं जाते? कुछ तो कर लो। फिल्में कितने लोग देखते हो? हाँ है, कुछ इतने भी बच्चे हैं जो फिल्में भी नहीं देखते। नेटफ्लिक्स देखते हैं ना, फिर फिल्में ही है ना वो भी। सो धनंजय दीदी से, उनको मैं दीदी बुलाता हूँ, तो हरियाणा इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में हमारी फिल्म जुबान, आप यूट्यूब पे वो फिल्म देखना मैम। सारी फिल्म्स ना अभी तक हमने कोशिश की है कि फ्री ऑफ कॉस्ट रिलीज़ करें। इट्स अ बिग मूव बाय द कंपनी टू मेक श्योर कि एजुकेशन और थोड़ा सा अवेयरनेस क्रिएट हो। सो हम कोई सब्सक्रिप्शन या कोई भी पेड फॉर्मेट नहीं लेते हैं। वंस द फिल्म रिलीजेस, इनटू द फिल्म फेस्टिवल्स के बाद और सिनेमा हॉल में कोई पिक्चर अगर स्पेशल स्क्रीनिंग होती है उसके बाद हम उसको फ्री ऑफ कॉस्ट, अभी तक फिल्म्स ने का यही चलन रहा है और आने वाली कुछ 2 फिल्म्स का भी यही रहने वाला है। 2023 के मिड तक यही चलेगा, फिर आप सिनेमा घर में आएंगे और फिल्में देखेंगे। एटलीस्ट आपको पता रहना चाहिए कि किसकी फिल्म देख रहे हैं, हम आपके यूनिवर्सिटी के एलुम नहीं हैं। तो हरियाणा इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल से जब हम वापस आ रहे थे तो जुबान को बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला था फिल्म को। कमलप्रीत सिंह हैं फिल्म के एक्टर, अभी आजकल वो स्टार में कोई सीरियल आ रहा है उसमें इज़ द मेन हीरो इन द सीरियल, टीवी स्टार है वो। तो बिफोर दैट व्हेन ही वाज नॉट अ स्टार, तो मतलब वी आर फ्रेंड्स, तो वी डिड दिस फिल्म टुगेदर और उनको बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला। और बेस्ट एक्टर का अवार्ड उस फिल्म के लिए मिला जिसमें उन्होंने एक डायलॉग भी नहीं बोला, तो वो उनकी अलग स्टोरी है। तो वापस जब आए तो अवार्ड की पूरी स्टोरी लगी हुई थी, ठीक है, और सेम न्यूज़पेपर में। दूसरे जब से न्यूज़पेपर मैं पिछले 4 साल से तो नहीं पढ़ा, तब आखिरी पढ़ लिए थे, तो बाकी में ना धनंजय जी का न्यूज़ आर्टिकल लगा हुआ था। वो एक बड़े ही मुरझाए हुए से घर के बाहर खड़े थे और कह रहे थे कि यहाँ पे वॉशरूम की जो फैसिलिटी है वो अभी भी प्रॉपरली स्टार्ट नहीं हुई है और मुझे ताला लगा के रखना पड़ता है वॉशरूम को, बताओ मेरी फ्रीडम कहाँ गई, वॉशरूम तो बन गया पर मुझे ताला लगा के रखना पड़ता है। तो मेरे को ना वो बड़ा एक्साइटिंग लगा। फिर मैंने मोना को फ़ोन किया और मैंने कहा कि सेम न्यूज़पेपर में ही है, मतलब स्टोरी आई है, तो मुझे धनंजय जी का नंबर चाहिए, आई वॉन्ट टू गो एंड मीट हर।
तो मोना ने धनंजय जी से बात की, अब उनका भी वो कि फिल्म डायरेक्टर मेरे को क्यों मिलने आ रहा है, क्योंकि मैंने आज तो क्या कर दिया है ना। तो मैं गया उनसे मिलने, हम पंजाब यूनिवर्सिटी गए बिकॉज दैट इज़ हर मेन गढ़ है ना। तो वहाँ पर बैठे, उनको घर से पिक किया और उन्होंने स्पेशली कहा कि ना मेरे घर के आगे गाड़ी मत लेके आना, गाड़ी थोड़ा ना आधा किलोमीटर पीछे पार्क करना, मैं चल के आपके पास आऊँगी फिर गाड़ी में बैठ के जाऊँगी। यहाँ किसी को अच्छा नहीं लगता कि लोग मेरे से मिलते हैं और मैं लोगों से मिलती हूँ, यू अंडरस्टैंड द टैबू ऑफ द सोसाइटी। तो हम उनको लेके गए और फिर पंजाब यूनिवर्सिटी में बैठे। शी सेज आई एम मोर कम्फर्टेबल हेयर, क्योंकि ये एक ऐसी जगह है जहाँ मुझे कोई जज नहीं करता। सो हाउ ब्यूटिफुल इज़ इट ऑन द स्टूडेंट्स पार्ट और ऑन द एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस एनवायरमेंट पार्ट, विल टॉक अबाउट द एडमिनिस्ट्रेशन सेपरेटली, कि वहाँ पे एक एनेबलिंग एनवायरमेंट था, उनकी एक्सेप्टेंस थी, पीपल वर अवेयर। तो उन्होंने, उनको मैंने कहा कि आई सी कि मेरे को आप पे फिल्म बनानी है, और मतलब डायरेक्टली ऐसे नहीं बोलते, पहले उनसे समझते हैं, पूछते हैं क्या हाल है और आप क्या कर रहे हो एंड ऑल। तो यू बिल्ड दैट बॉन्ड विद हर एंड देन यू ग्रेजुअली कम अप टू अ पॉइंट जब आप उनसे दो तीन मीटिंग्स के बाद कह सकते हो कि वी आई एम प्लानिंग टू मेक अ फिल्म ऑन यू। तो पहली मीटिंग के बाद वो आप पे रिसर्च करने लग जाते हैं। शी इज अ स्कॉलर ना, तो वो रिसर्च उनका लाइफ का पार्ट है। तो यहाँ जैसे आपने ट्रस्ट की बात कही कि उन्होंने आपको भी ट्रस्ट बिल्डअप करना पड़ा और उसके बाद धीरे धीरे उन्होंने डिसाइड किया कि ठीक है वो अपनी लाइफ की स्टोरी डॉक्यूमेंट्री फिल्म में। तो यहाँ जो आपका सिलेक्शन था, व्हाई नॉट अ कमर्शियल फिल्म, व्हाई डिड यू चूज डॉक्यूमेंट्री एंड यू गॉट द कैरेक्टर देयर? तो इट रिक्वायर्स, वहाँ पे बहुत एज अ डायरेक्टर आपको एथिकल कंसर्न्स रहे होंगे माइंड में, क्योंकि एक जिम्मेदारी आ जाती है कि आप किसी और की कहानी दर्शा रहे हैं, लेकिन जितनी वो उसकी कहानी है उसको किस तरह से जनता में एक्सेप्टेंस मिलती है, नहीं मिलती है। अपने आप से भी बड़े तरह के सवाल आपने आई एम श्योर पूछे होंगे कि इस टॉपिक पे मैं ये इसको इशू को मैं डील कर रहा हूँ, किस तरीके से कर रहा हूँ, एंड वो पूरी जर्नी टू नाउ दैट यू हैव ऑलरेडी वन दैट अवार्ड, उसको लेकर क्या क्या कहेंगे? सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट था जब हमारी थर्ड मीटिंग थी, तो धनंजय मैम ने मेरे को कहा कि वो इतने कंफर्टेबल हो गए थे कि मैं उनको दीदी कह सकता था और भैया कह, वो मुझे भैया कहे, कहते कि भैया मेरा जो भी कोई रोल करे ना वो एक ट्रांसजेंडर होना चाहिए, दैट इज़ माई फर्स्ट कंडीशन, आई विल गिव यू द राइट्स ऑफ माई लाइफ स्टोरी। कह रहे जब आप एक मिल्खा सिंह की आप फिल्म देखते हो भाग मिल्खा भाग, तो कोई लड़की तो नहीं मिल्खा सिंह का रोल करते, या अभी जो हमारी इंडियन वुमेन क्रिकेट कैप्टन की जो बायोग्राफी आई है ना, मिट्टू है ना, शाबाश मिट्टू है ना, तो कोई लड़के ने तो एक्टर ने तो नहीं रोल किया, एक एक्ट्रेस ने रोल किया। कह रही व्हेन वी हैव अ जेंडर व्हाई डजंट, क्यों एक मेल को एक ट्रांसजेंडर का कैरेक्टर प्ले करना पड़ता है और एक फीमेल को एक ट्रांसजेंडर का कैरेक्टर प्ले करना पड़ता है व्हेन द जेंडर एग्जिस्ट्स। अब उनकी बात में मेरिट था, आप बताओ मेरी मेरिट है कि नहीं है? ठीक है, सो मैं घर गया और मैंने रिफ्लेक्ट की इस बात पे, क्योंकि इस बड़े डिसीजन को लिव करना था अगले 2-3 साल पूरी कहानी को। तो मुझे एक रात लगी बात सिंक करने में और पूरा अपना स्क्रीन प्ले एडजस्ट करने में, और वापस आके अगले दिन ही मैंने मीटिंग की और मैंने बोला कि अब ये पिक्चर एक डॉक्यू ड्रामा होगी, बिकॉज मुझे उस टाइम सारे एक्टर्स की लिस्ट पता थी, सब पता था, पर कोई काबिल नहीं था जो एक्चुअली मैं उनके स्तर तक जाके एज अ ट्रांसजेंडर एक्टर, मुझे नहीं लगता था कि कोई उनको रिप्रेजेंट करता है, क्योंकि समवेयर आई फेस्ड अ कॉन्फ्लिक्ट इन रिप्रेजेंटेशन। आज बहुत लोग, ऋतिक रोशन जब जुहू अपने घर से निकले एंड आई वॉज देयर इन बॉम्बे, वो बहुत लोग उनको आनंद कुमार समझ रहे थे, ही इज़ द गाय वो सुपर 30, वो अपनी अर्जियां लेके ऋतिक रोशन के घर के बाहर खड़े हो गए थे, हमारे बच्चे को IAS बना दो, उनको कर दो। मैंने कहा रियल आनंद कुमार तो बिहार में है, राइट? सो दैट इज़ अ डिसीजन आई टुक एज अ मेकर कि द रियल पर्सन शुड बी फीचर्ड सो दैट एनीबडी हु हैज़ टू बिल्ड दैट कनेक्ट विद द रियल ट्रांसजेंडर पर्सन, विद द रियल ट्रांस वुमन, विद द एक्टिविस्ट हरसेल्फ, should be there as a part of the film. And she had a very tough time acting in the film. जो भी थोड़े बहुत sequences, घूमना चलना, थक जाते थे वो, because वो actor नहीं है, but she did that.
डिसेबिलिटी स्टडीज का अभी केरला में यूनिवर्सिटी बन रही है और उधर ये बहुत अच्छे से डिबेट होती थी कि जब हम डिसेबल एक्टर्स की भी बात करते हैं तो फिल्म इंडस्ट्री में कोई ना कोई जो ऑलरेडी एबल्ड है वो डिसेबल्ड का कैरेक्टर प्ले करता है और वहाँ से लेके अगर आज मैं देख रही हूँ कि आप इस जर्नी में ऑलरेडी वो प्रूव कर चुके हैं कि ट्रांसजेंडर शुड बी रिप्रेजेंटेड बाय ट्रांसजेंडर एंड वो आप फिल्म में ला चुके हैं ऑलरेडी, तो ये ऑलरेडी एक बहुत बड़ी चेंज की चीज जो है, मुहिम जो है वो ऑलरेडी बरकरार है। और आपने यहाँ से मुझे याद आता है एक इंटरव्यू में और बोला है कि आपकी फिल्म जो है अक्सर वो चेंज के बारे में होगी और आपकी आने वाले कुछ जो प्रोजेक्ट्स हैं वो भी एजुकेशन से रिलेटेड, चिल्ड्रन से रिलेटेड इन चीजों पे है, तो आप कुछ लाइट उनके ऊपर थ्रो करना चाहेंगे कि आपके अपकमिंग प्रोजेक्ट्स किस पे हैं और ये चेंज जो है आपका ये कितना इम्पोर्टेंट है आपके लिए सोसाइटी में चेंज लाना, ये रिबेल जो आपका नेचर, आपने बोला कि थोड़ी देर पहले आप रिबेल कितने लोग हैं यहाँ यूनिवर्सिटी में भी आपके कुछ डिसीजंस रहे, कुछ चेंजेस आप लाए, वही बदलाव आप इस मूवी में भी दिखा चुके औरों में भी दिखाएंगे, तो किस तरह से आपको चैलेंजेस भी जो है इसके उन पे भी थोड़ी सी लाइट दिखाइएगा। आने वाली 6 फिल्में हैं जिनमें 2 फिल्में डॉक्यूमेंट्री नहीं है एंड दे आर फोकसिंग ऑन एजुकेशन। सो एजुकेशन बेसिकली इज अ पार्ट ऑफ लाइफ, हम रोज कुछ लाइफ से सीखते हैं और कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो किताबों में नहीं सीखते। मेरा सबसे पहली चीज़ है कि आप में से कितने लोग जिम जाते हो, इंटरनेट पे पढ़ते हो प्रोटीन क्या होता है, कौन सा सप्लीमेंट लेना चाहिए या कितने एग्स खाने चाहिए, कितना ग्राम ऑफ प्रोटीन खाना चाहिए, किसी बुक में पढ़ा है आपने? फिर भी नॉलेज एक्वायर की है ना और उसको अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट कर रहे हो, है ना? जैसे कि मदर्स रेसिपी हो गई मेरी, अब मोना इतनी अच्छी चीज़ें मेरे को बना के खिलाते हैं जो इन्होंने अपनी नानी से रेसिपी ली हैं, राइट? वो किसी बुक में नहीं लिखी। तो कुछ वैल्यूज़ होती हैं, कुछ पार्ट ऑफ इंडियन कोर एजुकेशन सिस्टम है विच इज़ वैल्यूज़, वो आप फिल्म के थ्रू दे सकते हो। जब हम यूनिवर्सिटी में आए थे ना तब आपको पता है टॉकिंग पॉइंट क्या था? 3 इडियट्स फिल्म रिलीज हुई है, याद है सर? 2008 फॉलो योर पैशन, और हम फर्स्ट बैच बैठे थे यहाँ, सारे लोग प्लेसमेंट का हिसाब लगा रहे थे। आई फील एजुकेशन जो है ना वो धीरे धीरे, देखो फिल्म को बोरिंग बनाना का कोई पॉइंट नहीं है, फिल्म तो लोग एंजॉय करने के लिए देखते हैं, मैं खुद एंजॉय करने के लिए देखता हूँ। अगर मेरे को कोई फिल्म 10-15 मिनट नहीं अच्छी लगी मैं बंद कर देता हूँ। आप में से कितने लोग मेरे जैसे काम करते हो, और कितने लोग हो जो कहते हो कि चलो यार ये पिक्चर देख ही लेते हैं, वो भी मैं कर लेता हूँ। सो पार्ट इज़ की मैम एजुकेशन जो है ना वो इट्स नॉट बोरिंग, यू मेक इट इंटरेस्टिंग एंड पीपल विल टेक इट, सो दैट्स इट। सो लाइफ में लर्निंग हो रही है एंड यू गेट इनटू इट, एंड ये चेंज जो बदलाव लाने वाली जो सोच है आपकी कि बदलाव आना चाहिए सोसाइटी में, चेंज अक्सर हम रिस्ट्रिक्ट करते हैं कि बदलाव किसी को भी पसंद नहीं होता इतनी इजीली, ये आप जो कर पाते इतनी खूबसूरती से फिल्मों के थ्रू, ये आपके अंदर इनहेरेंटली था या आप डेवलप कर रहे हैं इसको कंसिस्टेंटली, ये क्यों आपकी लाइफ में जरूरी है कि बदलाव होना चाहिए? मैम इनहेरेंट तो नहीं होता मुझे लगता कुछ भी, एजुकेशन ना थोड़ा सा वैल्यू से आता है, सराउंडिंग से आता है, आप डेवलप भी करते हो और आई थिंक विद टाइम इवॉल्व भी करते हो। तो मैं डेवलप भी हो रहा हूँ और मैं इवॉल्व भी हो रहा हूँ, क्योंकि शायद मेरे को कोई चीज़ 5 साल पहले इतनी ट्रबलसम नहीं लगती थी जितनी कि मुझे आज लगती है। जैसे कि मेरे फ़ोन में कोई फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर नहीं है एंड आई एम अ कंप्यूटर साइंस ग्रेजुएट, वो मेरे लैपटॉप पे है, क्योंकि मैं समझता हूँ कि मेरे फ़ोन इज़ अ वेरी प्राइवेट प्लेस, मेरा डेटा लीक हो जाएगा, डेटा लीक्स कितने चल रहे हैं वर्ल्ड में। सो मेक श्योर कि वो यू इवॉल्व, तो आज मेरे को वो प्रॉब्लम लग रही है पहले नहीं लग रही थी। सो आई थिंक एट दिस जंक्चर आई विल टेक द लिबर्टी ऑफ प्लेइंग अ रैपिड फायर राउंड विद यू, वी विल ट्राई कि आपके आंसर्स मोनोसिलेबिक हो, सो आई एम शूटिंग माय क्वेश्चंस, लेट्स सी हाउ वेल ही प्लेस, वी डोंट हैव एन आंसर, वी डू सरप्राइज टेस्ट ना, हमारी बारी भी होते थे आपके बारी होते हैं? एक फिल्म में डायलॉग लिखा था हमने, हमारे एक्टर्स की भी ना आई क्यू टेस्ट करते हैं, तो हमने एक एक्टर लिया, उनको बोला कि आपने ना डायलॉग आना क्लास में बोलना है कि कल आपका सरप्राइज टेस्ट है, उन्होंने बोल दिया। फिर ना वो जाके वैनिटी में जाने लगे, कह रहे सर मैंने एक गल दसो, दिस इज द डायलॉग शी सेड इन पंजाबी, वो मधुबाला,
तो कहते हैं कि ये सरप्राइज टेस्ट कादा हुआ है जेड़ा अगले दिन अनाउंस ही करता। मैंने कहा मैम वो स्टूडेंट्स का पे भी रिफ्लेक्ट करता है। तो दिस इज दैट ग्रेट। सो व्हाट्स अ फेवरेट मेमोरी ऑफ द यूनिवर्सिटी व्हिच प्लेस? We just had one block. There was no other place. Any memory with friends? You can name some of your friends back then. Drinking? I mean. नहीं drinking. हमारा tea वो tuck shop थी ना वो पांच बार तो change हुई थी। हम आते थे समय मतलब वो एक दो चार दिन की break के बाद तो कभी वहाँ सीढ़ियों के पीछे लगा देते थे, कभी वहाँ पीछे लगा देते थे। फिर final year तक जब हम वापस आए तो अब मुझे चाय पीने की आदत थी तो वो डिप वाली चाय होती थी तो हम जाते थे पीने और वो कहते थे वो तो जी अब वहाँ नया ब्लॉक बन गया वहाँ पीने जाओ चाय। और हम कहा चाय पीने हम आधा किलोमीटर जाएंगे। ओके मेमोरीज बहुत जगह की है। राइट। ऑन अ स्केल फ्रॉम 1 to 10 हाउ गुड आर यू व्हेन इट कम्स टू कीपिंग सीक्रेट्स ऑफ योर फ्रेंड्स? 10। ग्रेट। व्हेन वर यू द हैप्पीएस्ट एट यूनिवर्सिटी? Like I think the day I entered. I was a very average student before that. मेरी 11, 12 बहुत औखी निकली थी। मैंने तो PCM में हाथ खड़े कर दिए थे। मैंने कहा ये मेरे को नहीं समझ में आएगी। वो कहते कंप्यूटर साइंस इंजीनियर ही बनना तुमने। तो I was very happy कि I got into engineering. So that was the happiest day. Okay. If you could say one thing to God, what would you say? मैं तो पूरी लिस्ट लिखी हुई है। Pick one out of it. बस सबको थोड़ी थोड़ी विजडम बराबरी से बांट दो। ग्रेट थैंक यू। व्हेन आर यू मोस्ट प्रोडक्टिव ड्यूरिंग द डे? द मोमेंट आई वेक अप। दैट्स आवर कंप्लेंट। यू डोंट टेक गिव योरसेल्फ टाइम। सीधा ही काम। हु इज योर इंस्पिरेशन एंड व्हाई? मेरे मदर। आई हैव नेवर सीन एनी हार्ड वर्किंग पर्सन देन हर। आई थिंक A mother to anybody, मतलब I am a father too, but a mother to anybody is a paramount of sacrifice, of adjustment, of life, learning, मतलब multitasking। दुनिया का कोई कंप्यूटर में अगर प्रोग्राम करो ना बिकम अ मदर वो फेल हो जाएगा। वो आप एल्गोरिदम लिख ही नहीं सकते। मदर का एल्गोरिदम लिख सकते। Which is your favorite song? Because you wanted to mention that also. दो बता देता हूँ। देखो शादी के बाद 1000 ईयर्स हो गए हैं ना, है ना 1000 ईयर्स। और अभी yeah, मैं तेरी गलियाँ सुन रहा हूँ। हाँ अभी मैं तेरी गलियाँ सुन रहा हूँ। मुझे लग रहा है कि वो सेम गाना 10 साल बाद बनाया तो कुछ तो होगा। ओके इन व्हिच सब्जेक्ट वर यू वर्स्ट एट यूनिवर्सिटी? डेटा साइंस। कंप्यूटर्स में बताऊंगा। फार्मेसी मेरा नहीं था। कंपाइलर डिज़ाइन में बहुत वीक था। कंपाइलर डिज़ाइन नहीं लगा कंप्यूटर साइंस को, सब्जेक्ट ही रिमूव कर दिया। बहुत अच्छा किया, बहुत अच्छा किया। ओह शिट, ये इंसाफ हुआ है। आपको पता है मैं अपनी डॉटर को भी बताता हूँ। मतलब एक ही सब्जेक्ट था, मेरे 50 में 0 आए थे। हमारे प्रोफेसर थे गौरव बगल सर, यू नो, वो ना रूम में आए और नंबर दे रहे। एक्चुअली पूरे ना टेस्ट में 2 ही क्वेश्चन आए थे 25-25 नंबर के। और वो ऊपर से नीचे ना चेन बनती है कि इफ, क्योंकि प्रोग्रामिंग इज अ लॉजिक। आप अपना फ़ोन यूज़ करते हो, अगर कोई सॉफ्टवेयर क्रैश हो जाएगा तो वो चलेगा ही नहीं। मेरे हिसाब से आइदर इट्स 0 और इट्स 25, ठीक है जी। तो कोड आइदर वर्क्स और इट डजंट वर्क, ठीक है। वो ना रूम में आए और वो मार्कशीट दे रहे 0, 0, 25, 25 ऐसे दे रहे। बड़े ना मतलब पूरा प्रिपेयर होके आए थे। मेरे को ना मेरी बारी आई और मेरे को ऐसे देख रहे और मैं भी देख रहा ऐसे। यू मीट मी इन द रूम ओनली। मुझे लगा मैं डिजास्टर ही हो गया होगा। पिछले अगले पेपर में ना नंबर काट ली हूं। तो वो मैम मेरे साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन यू वुड लाइक, व्हिच सब्जेक्ट वर यू वेरी गुड एट योर कॉलेज? यू वर बेस्ट एट इट। हां मैंने आते हुए ना अपने बैच के गोल्ड मेडलिस्ट की फोटो नाम पढ़ा है। मैं उसका अगला ही था तो समझ लो कि आई वाज गुड एट। वो मेरे एक थर्ड ईयर में ही नंबर कटे थे। वी हैड नो चॉइस। बता वही मैंने कहा था, मैंने अपने एकेडमिक्स पर एक्सेल किया अराउंड 9 CGPA। तो
थी मेरी, तो ठीक ही रहे होगा मैं. Which subject, your favorite subject? अगर मैं कहूँगा कि DBMS मैंने बहुत ट्राई की शिवानी मैम ने, फिर उसके बाद हमें आई थिंक ह्यूमन कंप्यूटर इंटरफेस सब्जेक्ट पढ़ाया था. आई लाइक ह्यूमन कंप्यूटर इंटरफेस क्योंकि ना थोड़ा फिर ग्लैमरस हो गया था कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग ना, मतलब आते थर्ड फोर्थ ईयर तक कुछ थोड़ा रियल सब्जेक्ट. पहले कहते थे वो लूप ही पढ़ाए जा रहे थे, लूप ही पढ़ाए जा रहे थे, डेटा स्ट्रक्चर पढ़ा रहे थे, फीफो लीफो लगे हुए सारे जने. सी मेरे को, अगर किसी ने गिरीश राव सर से अगर कोई पढ़ रहा है, सभी पढ़ रहे हैं. यस आर यू ऑल विद मी, ग्रेट. तो गिरी सर इज एन एब्सोल्यूट ऑल टाइम रॉक स्टार. शिवानी मैम से DBMS मैम मेरे को समझ नहीं आई. हाँ, और मैंने ना एक्चुअली लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम शुरू कर दिया था सेकेंड ईयर से, तो मैं उस पर MySQL वगैरह सारा लैम्प स्टैक वैम स्टैक सारा लोड कराता था. और एक बार एक मैम प्रैक्टिकल लेने आए तो कहते हैं कि ये सॉफ्टवेयर में नहीं करना, हमने इसमें ही करना है. एंड आई वॉज लाइक मैम अगर मैं बाहर जाके करूँगा तो ये चलेगा ना. तो आई वॉज दैट काइंड एंड आई सॉल्व दैट प्रॉब्लम एज वेल. तो HCIB, आई थिंक द स्टूडेंट्स नीड नॉट फियर इफ इन केस यू फाइंड सम ऑफ योर कैरेक्टरिस्टिक ट्रेट्स मैजिकली देम, तो डू इट ना, करो, पर उसको करके भी दिखाओ. Find a solution to it. Yeah. What advice would you give to your younger self? To my younger self? हाँ, वो मैंने starting में दे दिया आप लोगों को. Present पे focus कर लो. Future आपका bright है. हम अभी future में रह रहे हैं. हम place होंगे, हम Google Campus की फोटोएं देखेंगे, हम वहाँ चले जाएंगे, हम वहाँ swimming करेंगे, हम Seattle चले जाएंगे, हम California चले जाएंगे. पर हम कुछ करेंगे तो जाएंगे ना. सो इफ यू कुड लिव एनीवेयर इन द वर्ल्ड व्हिच प्लेस वुड इट बी फॉर यू? आई एम लिविंग इन द बेस्ट प्लेस राइट नाउ, इंडिया से बाहर नहीं जाऊंगा. ग्रेट, लवली. व्हाट स्केयर्स यू? व्हाट स्केयर्स यू? माय सेल्फ, माय थॉट्स आर वेरी स्केरी. आई एक्चुअली व्हेन यू आर राइटिंग एंड यू आर डायरेक्टिंग ना, तो यू आर लिविंग सो मेनी कैरेक्टर्स. 8 साल के बच्चे भी हम जी रहे हैं, हम 15 साल की भी जी रहे हैं. यू आर लिविंग एन 80-year-old, सो यू एक्चुअली टेंड टू राइट लॉट ऑफ फिलोसफी. डेथ स्केयर्स यू. आई वोक अप वन डे एंड आई वो सो स्केरी कि आप जो रात को सोच के सोते हो ना, आप वो ही सुबह कभी कभार उसी ड्रीम में ही स्टक हो जाते हो. तो माई थाट्स स्केयर मी, दैट्स इट. ओके, आई फील आई एम वल्नरेबल. मैं ही हूँ और मैं ही दूसरों के लिए. आई थिंक वी आर ऑल दैट वे, यू नो, trying to find out our own identities, and fortunate to see that all kind of people, winners as well, are going to have the same kind of fears. But what is success for you? Could you define success for us? I think success is happiness and contentment. Matlab, every time you win gold, next time puri country khadi hai, pichli baar gold aaya tha, agli baar bhi gold aayega. Pressure is like monumental after I think this award that we have received. That's why we have taken almost like 8 mahine ho gaye na film nu likh denu, 8 months to write a film that will run for more than 1 hour's time. Ek ghante ko likhne ke liye 8 mahine chale gaye hain. That is very, yeah, wo thoda sa na aapko karta hai. Agla na bas kuch flop na ho jaye, bas ab wo aap us pe chal rahe ho. Yeah. No, I can understand. What's the best compliment you've ever gotten? Your inspiration is sitting right in front of you. Compliment to yehi bata de. I don't know. You want a fresh compliment today? I can mention one. I think the best was at the MIF only. Post the award ceremony, there was a person who was part of the Oscar committee waiting to meet him. And he appreciated the film and wanted it to take international and more films by him to travel the world. Nice. Thank you for sharing the memory. And this is where I would come to, before we kind of move on to the rapid fire question. But yes, your better half is sitting here, and I'm sure you have a lot of inspiration that you might derive because of the subject and the learning that she has.
She is a person who has a background in literature, and I was going through her profile, and you know, literature in itself, you read so many characters into that one book and you sometimes live them. How much of your characters that you're drawing, how much of your story, the plot, do you discuss it at home with her? Or in some passing ways, like, you know, I have a habit of remembering one-liners, two-liners, and just like them, using them in the classroom. My students witness that every day. So she's giving you those one-liners and you're like giving it a thought and thinking about making a film on it. Actually, the beauty is that sometimes we don't get into each other's work. That is also a very, you know, important, clean space, you know, because she has her own thoughts and she has to write almost every day. Yeah. And my job is not to write every day, but carry that thought for a long time. मैं क्या करता हूँ कि एक फिल्म लिख के उसको 2 महीने छोड़ देता हूँ, 3 महीने, एंड देन टेक अ ब्रेक एंड देन गो बैक टू इट एंड स्टिल फील कि कहीं मैंने ट्रैश तो नहीं लिखा था. इफ आई एम स्टिल इंट्रीग्ड कि मेरे को ये करना है, देन आई कैरी इट फॉरवर्ड. बट बिफोर शेयरिंग एनी थिंग विद हर, आई नो कि आई शुड हैव डन माई होमवर्क, बिकॉज वंस शी रीड, शी रीड्स इट रियली वेल. तो वो इनको थोड़ा सा पहला ड्राफ्ट ही जाना चाहिए और फिर बता देना चाहिए पहले कि ये सीन में बदलने को दिया हुआ है हमने, ये सीन भी बदलने को दिया हुआ है. Right. बाकी मोना भी पढ़ती हैं, फिर ये दो बैठे हैं, फिर ये पढ़ते हैं हर चीज़. Lovely. So I think friends are quite important for you. Then your favorite TV show? सबसे बढ़िया शो अभी तक लगा है वो सारा भाई वर्सेस सारा भाई, अगर किसी ने देखा तो. Yeah. I think मुझे उसमें फैमिली डायनेमिक्स बहुत अपील करते हैं कि न्यू कैरेक्टर इंट्रोड्यूस हुए हैं फैमिली में और डायनेमिक्स कैसे चल रहे हैं, क्योंकि उसमें बहुत कैरेक्टर्स मेरी लाइफ में बहुत रिलेटेबल हैं. ओके. तो हाँ, मेरे डैड तो वैसे ही हैं. तो उसी. Nice. And your favorite film that you can watch over and over again? दिल चाहता है, any day. हिंदी दिल चाहता है. मुझे लगता है कि ये इमोशन जो है ना, ये आपको 20 साल बाद हिट करता है, 15 साल बाद हिट करता है, जब आपके दोस्त, आपका पूरा सब कुछ ही बदल जाता है लाइफ का, फिर आपके दोस्त मिलते हैं, उनकी अपनी लाइफ स्टोरीज चल रही होती हैं. यू रिलेटेड मोर, मुझे ज़िंदगी मिले ना दोबारा उसका थोड़ा एक्सटेंशन लगा था, बट नथिंग मैचेस दिल चाहता है. वन फ्रेंड फ्रॉम योर ग्रेजुएशन ईयर्स दैट यू स्टिल आर इन टच विद? आई एम इन टच विद 4 friends, चंदन, ध्रुव और अंकुर. ये नाम, ये सारे शिवानी मैम के स्टूडेंट्स हैं सारे. और दो चंदन और ध्रुव, ये ऑन रिकॉर्ड बोल रहा हूँ, क्लास के बाहर अक्सर निकाले जाते हैं. Were you ever out of the class? Never. When they were out of the class, they used to knock at my class. 2214 और 217 room number है, अगर मुझे नहीं पता, वो number अभी भी है, वो ही है ना. 214 से बाहर निकाले जाते थे और बाहर आके ना ऐसे झांकते थे, और मैं वहाँ लास्ट बेंच पे बैठा होता था. और आप इमेजिन करो मैं ऐसे लेक्चर सुन रहा हूँ. Excuse me, ma'am. May I go to the washroom? Did you ever sleep in the lecture hall? हाँ, इतनी बार कि मैं भूल चुका हूँ. So the next question that I have for you is about, you know, when we are in everyday life talking about mythology, we get to know about characters like, you know, female characters, male characters. Whereas in Hindu mythology, we have characters like Shikhandi, right? Who was born as a female and then went on to have the war and does a victory as a male character. Do you somewhere feel that this is what is depicted in your life as well? We can say that Dhananjay, probably born as a male, is Shikhandi for you, Shikhandi of Kali Yuga, who is probably now the male counterpart. And now you have been able to attain that kind of a success. You've been able to win so many awards for it. Do you somewhere feel that you're associated because of the story that you've been able to put forward? I think the situation
जो इंडियन टेक्नोलॉजी है ना वो हमारे एजुकेशन प्रोसेस का पार्ट ही नहीं है, वो हम घर पे ही पढ़ते हैं, हमारे पास कुछ स्क्रिप्चर्स हैं, लेकिन अगर हम स्कूल से लेके पोस्ट ग्रेजुएशन चले जाएं तो कभी भी नहीं पढ़ पाते। तो इट इज़ वेरी रिलेटेबल मैम, इट इज़ वेरी रिलेटेबल। मुझे लगता है कि जो पता नहीं कलयुग पिछले कितने सालों से चल ही रहा होगा और इसको अगर हम कहते हैं तो मेरे को नहीं लगा कि स्वर्ग युग कहा होगा आज से 200 साल पहले भी या 400 साल पहले भी। इंडिया में बहुत ड्रास्टिक चेंजेस आए हैं हमारे इस रीजन में, इन्वेजन्स इतनी हुई हैं, हमारी हिस्ट्री इज़ ऑल रिटन ऑन इन्वेजन्स इन्वेजन्स एंड इन्वेजन्स एंड ओनली इन्वेजन्स। जब से क्लास 8 की हिस्ट्री हम इंडिया की पढ़ते हैं, 7th की कब से हिस्ट्री शुरू होती है, 7th में शुरू होती, 6th में ना पहले मुगल डायनेस्टी पढ़ाते हैं, फिर तुगलक डायनेस्टी मतलब वो किसी ऑर्डर में शुरू करते हैं, फिर अलाउद्दीन खिलजी, उन्हीं पे फिल्म्स बनती आ रही हैं। अब आप देखो पानीपत और ये सारी फिल्में बन रही हैं। तो इंडिया तो इन्वेजन्स ही होती रही हैं, और ख़ासकर जो हमारा ये रीजन है, आप देखो कि यहाँ किले फोर्ट, मैं कांगड़ा भी गया था पीछे तो कांगड़ा फोर्ट भी देखा, तो यू गो कि हर जगह यही हिस्ट्री कैरी हुई है। तो ये रिलेटेबल स्टोरीज हैं। राइट, आपके इंटरव्यूज में अक्सर आप राइट्स की पॉलिटिकल स्टैंड लेकर के बहुत मेंशन करके बात करते हैं, तो उस जैसे टॉपिक पे बोलने के लिए आपने खुद ने आई एम श्योर बहुत पढ़ा होगा, राइट टू इक्वालिटी, राइट टू एजुकेशन, तो इन सारे राइट्स के बारे में जब आप पढ़ रहे थे, ये सब आपके रिसर्च के दौरान आपने उसमें इंटरेस्ट अपना डेवलप किया, या आपको पहले से एक जैसे अभी आजकल हम लोग गूगल खोल के फ्री टाइम में बैठे तो पढ़ते हैं, कुछ कुछ पढ़ना होता है, तो आपका इंटरेस्ट वो राइट्स वाले साइड में उस पॉलिटिकल मोटिव या एक्टिविज्म की साइड में हमेशा से था या अभी ज़्यादा हो गया है? अभी ज़्यादा हुआ है पिछले 5 साल में। ज़ुबान बनाई थी, इट वॉज बेस्ड ऑन राइट टू प्रोटेक्शन एक्ट, अभी वो प्रोटेक्शन बिल पे ही है कि अगर कोई भी गवाह, किसी अगर मैं किसी क्राइम का या किसी मर्डर का गवाह बनता हूँ तो मुझे पुलिस बियॉन्ड अ पॉइंट प्रोटेक्शन नहीं दे सकती। करेक्ट, बेच तो कोई गवाह क्यों बनेगा, अगर मुझे गवाही दे के मरना ही है तो मैं क्यों गवाह बनूँगा। तो रिसर्च हमारी मेरी 2017 से शुरू हुई, और इट वॉज रिसर्च वॉज द रीज़न कि मुझे अपने स्क्रिप्ट के लिए रिसर्च करना था, और फिर जैसे ही रेवोल्यूशन होती गई तो देन द इंटरेस्ट ऑल्सो स्टार्टेड डेवलपिंग। ये जिस तरह के आप जैसे अब ये राइट टू प्रोटेक्शन की आप बात कर रहे हैं, राइट टू इक्वालिटी की आपने एडमिटेड में बात करी है, इन सब चीज़ों के बारे में अक्सर रिसर्च करते वक्त आपको पता चला होगा बहुत तरह के चैलेंजेस भी होते हैं, वो क्या एक दो ऐसे चैलेंजेस जो आपके दिमाग में जहन तक रह गए हैं आपके साथ वो फिल्म बनने के बाद भी? किस चीज़ के चैलेंजेस में? एज अ फिल्म डायरेक्टर हो या फिर आप एक सोसाइटी में रह रहे हैं, आपको लग रहा है कि ये इन अ फिल्म ना आप एक चैप्टर ही दिखा सकते हो, यू कांट डू जस्टिस टू इट फुली। You can pick a human subject, focus a story around that. जैसे छपाक फिल्म बनी एसिड अटैक विक्टिम की रियल बायोग्राफी के ऊपर, है ना, दीपिका पादुकोण प्लेड दैट रोल वेरी वेल, बट पीपल डिड नॉट रियली गो इन टू वेरी लार्ज नंबर्स टू सी दैट फिल्म एज वेल। मैरी कॉम, बहुत चीज़ें हैं आप इंस्पायरिंग, लेकिन जर्नी ना ह्यूमन एक्टिव लाइफ की कंटिन्यू करती है। अभी जैसे जो नई फिल्म वी आर वर्किंग ऑन लॉट ऑफ प्रिवेसी रिलेटेड एंड आईटी रिलेटेड एक्ट्स, बिकॉज हम कंप्यूटर साइंसेज में भी कोई सॉफ्टवेयर या कोई चीज़ बनाते हैं, जैसे आप ब्लू व्हेल चैलेंज को देखो, या आप ये सोचो कि आई डिस्कस विद माई डॉटर की वो कहती कि गेम्स क्यों बैन हो जाती हैं, ऐसे गेम्स बैन करना कोई नहीं चाहता, देर इज़ अ प्रोसेस टू डू इट, समबडी फाइल्स अ कंप्लेंट अगेंस्ट इट, द गवर्नमेंट हैज़ टू एक्ट अगेंस्ट इट, जस्ट कांट रैंडमली बी बैंड इन अ डिस्कशन। तो पब्लिक पार्टिसिपेशन से भी बहुत चीज़ें वर्क होती हैं। Unless we go complaint and we feel ki bhai it's unsafe what you have made for us, it's impacting, it's people are dying because of this. Aapne kabhi socha video game khelne se news everything comes ki parent bacche ko aapke ghar mein aas pass kabhi koi hua hai ki koi game mein itna involved ho gaya ki usko game nahi khelne ko mili, usne teesri phone se chhlaangi maarti ho? Main ye khabar sunta hu na, mere mann mein aata hai ki ridiculous, आपके मन में आता है ऐसा ख्याल? ऐसी खबर मैंने आपको बताई, आपको सुन के मुझे बताओ किसी को अच्छी लगी? अब तो ये वेब सीरीज में भी बहुत दिखाने लगे हैं इसके ऊपर, इनफैक्ट वीडियो गेम्स के ऊपर स्टडीज होने लगी है एकेडमिक्स में, लोग काफी वी एज डेवलपर्स शुड, वही मैंने कहा ना, यू शुड बी एम्पैथेटिक कि आप क्या डेवलप कर रहे हो। कभी किसी कंपनी में भी काम करो जाके, बिलीव किसी भी कंपनी में आपको प्लेसमेंट के लिए भी एम्प्लॉयमेंट ऑफर आए ना, तो जस्ट चेक व्हाट वर्क दे हैव डन बिफोर यू अप्लाई टू देम, जस्ट डोंट सिट कि भाई मेरे दोस्त बैठ रहे हैं, चार लोग बैठ रहे हैं तो मैं भी प्लेसमेंट में बैठ जाऊँ।
सी कि वो क्या काम कर रहे हैं, क्या आप रेजोनेट करते हो उनके प्रोडक्ट्स के साथ. टेक्नोलॉजी आपके लिए क्या है, बून या बेन? इट्स लाइक प्लास्टिक, मेड फॉर द राइट रीजन बट नॉट गोइंग इन द राइट डायरेक्शन. ओके. एंड स्टिल आई टेल हर कि प्लास्टिक इज आल्सो वन ऑफ द बेस्ट इन्वेंशंस ऑफ द ईयर. टू अंडरस्टैंड दैट. या सो आई थिंक लास्ट क्वेश्चन दैट आई कैन थ्रो फॉर यू इज अबाउट your next projects that we are looking forward to, if you could briefly mention something about most passionate project of yours. Well, we are producing two films now this year, along with there is a project called Sikh Lens which I am heading here in India, jo ki Sikh identity or Sikh centric films ke upar kaam kar rahe hain. So I am doing a docu subject on Sardar Fauja Singh, who's the 111 year old marathon runner. So we have the rights, we have acquired the rights to his life, and we'll explore not key that he's running at 111, but the sheer jazba of how a person lives at the age of 111, what's biologically going inside and emotionally going outside. So it's a beautiful story that we'll produce this year. There's a case on environment violation that I will be attempting to produce this year. A film on children, and that deals with crime that happen with children and that we are not aware of, and how to deal with that emotionally, because the crime can be solved but the emotion recovery is the, yes, the trauma, the most the part of it. And then there is a fun and pep film that we are filming on the radio environment. So there is a cool RJ joke and something crazy happens in his life in a day. And so these are one of the few films, some of the few films that I'll be working on. And that all of this sounds pretty fascinating to us, and I'm sure we are all looking forward to you getting more and more of these awards. And since film and media is also somewhere closer to my heart, I'm sure a lot of your films, I'm looking forward to that. The titles are so intriguing, and we feel so proud of you being the alumnus of this institution. I'm sure people who are sitting here would be very, very proud and look forward to you as an idol of theirs. So thank you for sharing the time. The best thing you can do is, I'll just request one thing that you can all do. You can watch Admitted and just share it with your friends, just once. You know, one share really matters to the person you want to share. The company is already marketing the film, right? To the right people. ऐसी कोई फिल्म नहीं है कि भाई जनता मतलब थिएटर के पर्दे फाड़ के फिल्म देखने घुसेगी. This is a film that works like a novel. You have to get into it. And the other set of films that I have done, like Zuban, The Last Date, Badalti Soch, they are not very large films, मतलब large duration की films नहीं हैं, 20 minute, 25 minute, give them a watch, understand how we come from, and then that is the ecosystem that the university and CAN really wants to build. You know, one day you will be the alumni of the university, and we would all like to support each other in doing that. Thank you so much. Motivated us all by being a living example of kindness and selfless service to our nation. You have given your best by sharing your expertise and knowledge in every way possible to help audience get an education on a wide range of topics.